तो भाई आज मैं बादलों से ऊपर कैसे आ गया? क्या आप भी कभी बादलों से ऊपर आए हो? तो भाई आज की शुरुआत कर देता हूँ मैं इस खाली पड़े रास्ते इस गर्म चाय के साथ, जिसके बाद पापा मुझे काम देते हैं इन पट्टियों को एडजस्ट करने का, जो मैं पूरा कर ले। पट्टियाँ एडजस्ट करने के बाद इस प्यारे सी व्यू के साथ मैं एंजॉय करता हूँ ये दाल चावल की मील। फिर भाई को दिखा देता हूँ जो टांग उठा के सोया था। भाई इसके बाद आने वाला एक बहुत ही प्यारा व्यू, जिसको देखने के लिए अपने फोन को रोटेट कर लो। तो भाई व्यू एंजॉय करके दुकान में आया था, तो मैं सोच रहा क्यों ना इस काली मिर्च को पाउडर के रूप में परिवर्तित कर लिया जाए। जहां मैं ईमान दस्ता ना होने की वजह से अपने लिए हल्के टच में ईमान दस्ता भी रेडी कर देता हूं, जिसके बाद काली मिर्च कूट कूट के हालत डाउन होगी, फिर भी पाउडर सिर्फ इतना मिला। चलो भाई जो हुआ सो हुआ। फिर बड़े आटा गूंथ के स्लो कहीं समाप्त करता हूं।